बैटरी सेंस की लाइन यहाँ से लेके सीधे यहाँ पर इसको कैपेसिटर पर जंपर मार दीजिए और ये वाला पॉइंट इधर वाला आईडी का ये सीधे इस पे आएगा। ये वाला रेजिस्टेंस 2 पे लगा है इधर वाला पे, और इधर वाला सिरा पर ये वाला है, ये वाला तो वो वाला ये इस पे आएगा। और इसका लाइन सीधे यहाँ पर, और एक यहाँ से लेके सीधे वो वाला लाइन आएगा यहाँ पर। सीधे इस पे एक आईडी का थर्मल का इधर है। सेंस का लाइन देख रहे हैं, ये वाला ओनली चार्जिंग लोगों को है।